हेलो गाइस, मैं आज बनाने वाली हूँ एक बहुत ही क्विक रेसिपी जो आप जब जल्दी में हो तो सुबह के नाश्ते में या शाम को बना के खा सकते हैं। दैट इज़ इडली फ्राई, जिसके लिए हमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स लगेंगे। द फर्स्ट वन बीइंग इडली, जो इतने छोटे छोटे पीसेस में आप कट कर लीजिए। कड़ी पत्ता, हरी मिर्च, आई डोंट यूज़ लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी एंड राई, बस। सो लेट्स बिगिन विद द वीडियो। सबसे पहले मैं गैस ऑन कर लूँगी। गैस भी गीली है, कढ़ाई गीली है, तो ये एक बार सूख जाए। मैंने कुछ 4 चम्मच तेल डाल दिया है, इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया तो उसमें सबसे पहली चीज़ जो मैं डालूँगी वो है राई, क्योंकि हमारा इडली ज़्यादा है तो इसमें इतनी राई डलेगी। और राई डालने के इमीडिएट बाद मैं इसमें मिर्ची, थोड़ा सा नमक डाल दूँगी ताकि ये जो पॉप हो रहा है ज़्यादा उड़े ना। अब मैं इसमें डालूँगी कड़ी पत्ता और मिर्ची। अब इसमें फटाफट मैं डाल दूँगी हाफ स्पून हल्दी और 1 स्पून भर के नमक। नमक थोड़ा ज़्यादा ही डलेगा इसमें क्योंकि इडली बहुत है। हल्दी भी थोड़ी और ऐड कर दूँगी क्योंकि कलर आना चाहिए। अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मैंने गैस बंद कर दी थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था। ये बन चुका है। अब मैं इसमें इडली मिक्स कर दूंगी। अच्छे से हिला दूंगी। कलर इसका येलो है। नमक मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है तो नमक मैं इसमें और ऐड कर लूँगी। ये मैंने ब्लैक कढ़ाई इसलिए लिया क्योंकि इसमें चिपकता नहीं नीचे और क्रिस्पी बन जाता है। I'll add some more नमक। अब इसे मैं 10 मिनट तक ऐसे ही सौटे करती रहूँगी ताकि ये क्रिस्पी हो जाए, थोड़ा हल्का क्रिस्पी। और खाने में जितना क्रिस्पी होगा उतना खाने में ज़्यादा अच्छा लगेगा। तब तक मैंने यहाँ पे जो धनिया रखा है मैं उसे काट लूँगी।
इन अनदर 7 to 8 minutes ये रेडी हो जाएगा। तब तक हमने ये होममेड चटनी बनाई है जो मैं सर्व कर देती हूँ। एंड आई विल बी बैक वंस इट्स रेडी। तो ये इडली फ्राई और चटनी रेडी है बनके। Simple 5-minute recipe. So for more such yummy recipes, please follow my channel.